सिर्फ ये वर्ड पढ़ के क्या तुमने अभी यौन किया? हाँ, मैंने भी। और ये एक्चुअली बहुत इंसेन है। कंटेजियस यॉर्निंग का कनेक्शन एम्पैथी से है। जितना ज़्यादा एम्पैथेटिक हो तुम, उतनी जल्दी पकड़ लोगे दूसरों की यौन। 4 साल से छोटे बच्चे ऑलमोस्ट कभी यौन नहीं पकड़ते। क्यों? क्योंकि उसकी एम्पैथी अभी पूरी तरह डेवलप ही नहीं होती। अब सुनो, ये वाला इंटरेस्टिंग है। कुत्ता अपने ओनर की यौन देख के यौन करता है। चिंपांजी स्ट्रेंजर्स की यौन वीडियो में देख के यौन करते हैं। एक ड्राइंग भी ट्रिगर कर सकती है यौन। पर साइंटिस्ट को अभी भी पूरी तरह पता नहीं है ऐसा क्यों होता है।